10वीं बोर्ड के परीक्षा में द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति निकालने का सवाल अक्सर आया करता है। क्वेश्चन रहता है कि द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति ज्ञात करें। उस परिस्थिति में हम लोग d प्राप्त करते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है d बराबर b² - 4ac। अगर d ग्रेटर देन 0 है तो मूल वास्तविक और असमान होंगे। अगर d इक्वल्स टू 0 है तो उस केस में मूल बराबर होंगे और वास्तविक होंगे। अगर d लेस देन 0 है तो इस स्थिति में मूल वास्तविक नहीं होंगे।